नमस्ते। जयराम। खांसी ना जाती है बहुत दिन से। ये यार खांसी कितनी बड़ी चीज, 2 पैक मारा खांसी खत्म हो गई। अरे भैया कहाँ कब से दारू पी के खांसी खत्म हो गया? अरे यार ये बतावा, यहाँ दारू से खेत गहना गुड़िया घर द्वार सब चला जाता तो खांसी कौन बड़ी चीज है यार तुम जो मजाक करत रहा। चला यार। क्या सबका अकिल बतावा, ये सब मनबे न करी।